नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास एक सीलिंग फैन 48 इंच की आई है और इस पंखे में हमारी क्या प्रॉब्लम है, चलिए हम सब जानते हैं। तो देखिए, जैसे कि हमारे पास जो पंखा अभी आई है, इसकी सारी वायर अभी जो है दोस्तों, सभी वायर अभी लगा हुआ है। अब चलिए हम इसी से हम चेक करके आपको हम दिखाते हैं। तो एक हाथ से हम कैमरा को जो है पकड़ के रखे हैं, हम इसे स्टैंड पर हम खड़ा कर लेते हैं और फिर आपको हम दिखाते हैं इस पंखे में क्या फॉल्ट है। ठीक है, तो ये हमारे पंखे की वायर है और इस वायर की मदद से हम इस पंखे को जो है चला के दिखाएंगे। तो देखिए, हम बोर्ड पर हम दोनों वायर को कनेक्शन कर देंगे और देखिए पंखे हमारी चल रही है, लेकिन पंखे से हमारी तेज़ी से आवाज़ आ रही है। ठीक है, तो ये जो प्रॉब्लम है ये किस वजह से आ रही है दोस्तों, हम सब बारीकी से जानने की कोशिश करेंगे। तो आप सभी से हमारी छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को किसी भी पार्ट को आप सब स्किप मत कीजिएगा। ठीक है, पूरी जानकारी देखिए। मैं गारंटी लेता हूं दोस्तों, आप अपने घर पर भी बिना मैकेनिक के ठीक कर सकते हैं इस तरह की प्रॉब्लम को। ठीक है, तो सबसे पहले हम फॉल्ट को पकड़ेंगे, कहां से फॉल्ट आई है, और इसे हम बारीकी से ठीक करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये जो ढक्कन लगी हुई है, इस सभी ढक्कन को हमें बाहर निकालना है। ठीक है, और इसके बाद हम मोटर को निकालेंगे बाहर और देखेंगे, हो सकता है इसमें बेरिंग भी ख़राब हो सकती है, कुछ पार्ट से ख़राब होगी। ठीक है, तो यहाँ से हम बारीकी से एक एक करके हम इसे ओपन करते हैं। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, ये फैन की जो कॉइल है हम इसे बाहर निकाल चुके हैं। ठीक है, और ये कॉइल हमारी बाहर निकल चुकी है। अब चलिए यहाँ से हम बेरिंग को एक थोड़ा सा हम चेक कर लेते हैं। यहाँ देखिए, ये बेरिंग लगा हुआ है, ये 6201 का बेरिंग यहाँ इस जगह अंदर की ओर लगा हुआ रहता है। ठीक है, और यहाँ देख सकते हैं ये जो बेरिंग पर लगा ग्रीस हमारी सूखा हुआ है, देख सकते हैं बेरिंग पर। इस बेरिंग को हम सबसे पहले ओपन कर देंगे और इस ग्रीस को हम दोबारा से चेंज करेंगे। ठीक है, अगर इस बेरिंग से हमारे काम चलती है, देखिए हम थोड़ा सा ग्रीसिंग जो है दोस्तों, ग्रीस हम लगा के देखते हैं। हमारे पास जो ग्रीस है दोस्तों, बहुत ही अच्छी कंपनी की ग्रीस लाए हैं हम, और इसी ग्रीस को हम अच्छी तरह से भर देंगे इस पर, और फिर से हम दोबारा लगा के आप सबको हम दिखाएँगे। ठीक है, तो यहाँ से देखिए ऊपर की साइड जो हमारी बेरिंग लगा हुआ था इसमें, इस एक्सल पर। ठीक है, जो ऊपर हमारी लगी हुई रहती है बेरिंग, देख सकते हैं जो ऊपर का फेस में हमारी बेरिंग लगा हुआ रहता है, ये 6202 की बेरिंग लगी हुई है। और ये जो बेरिंग है दोस्तों, ये बेरिंग देख सकते हैं ये पूरा आवाज़ कर रही है। ठीक है, यहाँ से देखिए बेरिंग पर हम अगर ग्रीस लगा देते हैं तो ये चल सकता है। ठीक है, अगर आपके पास बेरिंग नहीं है तो अच्छी तरह से इसको करासीन तेल से धो लीजिएगा, और उसके बाद जो है दोस्तों, इस तरह की जो आप ग्रीस है वाइट कलर की, इस तरह की ग्रीस आप लगाइएगा अच्छी वाली। ठीक है, इस तरह से ग्रीस लगा दीजिएगा तो ये चल जाएगा, लेकिन कस्टमर का कहना है जैसे दोबारा हमारी ख़राब ना हो। ठीक है, इसीलिए हम इस बेरिंग को जो है चेंज कर देंगे। ठीक है, चलिए हम चेंज कर लेते हैं और फिर आपको हम चला के दिखाते हैं। ठीक है, तो देखिए ये बेरिंग को हम चेंज कर लेते हैं और फिर आपको हम सेटिंग करके दिखाते हैं। ये जो साउंड आ रही थी हमारी पंखे से, इस बेरिंग की वजह से आ रही थी। ठीक है, ये बहुत ही कम से कम खर्चे में ही हमारी बेरिंग ठीक हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ से हम बेरिंग को पहले रिमूव करते हैं, तब तक वीडियो को हम पॉज करते हैं। तो यहाँ से हम बेरिंग को जो है निकाल चुके हैं, देख सकते हैं ये बेरिंग हमारी ख़राब वाली बेरिंग थी जो 6202 की बेरिंग है। ठीक है, और इसमें 6202 की बेरिंग हम इसमें सेट कर चुके हैं। अब चलिए हम दोनों जो है दोस्तों एक साथ हम इसे फिटिंग करते हैं और फिर हम इसे चला के एक बार देखते हैं। जो हमारे साउंड पंखे से आ रही थी, वाकई वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुआ है या नहीं। ठीक है, तो चलिए फिटिंग करते हैं और फिर आपको हम चेक करके दिखाते हैं। ठीक है, तो ये देखिए फिटिंग हमारी हो चुकी है। अब देखिए जैसे हम एक्सल को हम इस तरह से रोटेट करते हैं, हमारी आवाज़ अभी तो नहीं आ रही है, लेकिन चलिए फिटिंग करते हैं और फिर हम इस पर दोबारा जो है पावर दे करके देखेंगे। ठीक है, अगर जब हम पावर देते हैं तब जब हमारे पंखा रनिंग होती है उस टाइम हमारी आवाज़ आती है। ठीक है, तो हम रनिंग करके देखते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम पावर दे करके देखते हैं। तो यहाँ से हम पावर दे चुके हैं और देखिए पंखे से हमारी कोई भी साउंड नहीं आ रही है। ठीक है, बिल्कुल ये पंखा हमारी ठीक हो चुका है, देख सकते हैं, और तेज़ी जो है हमारी आगे से ज़्यादा घूम रही है। ठीक है, तो इस तरह से पंखे की मरम्मत की जाती है दोस्तों। अगर आपके पास बेरिंग नहीं भी हो और अगर आपके पास ग्रीस है तो उसकी मदद से भी आप पंखे की अच्छी खासी रिपेयरिंग कर सकते हैं। और जब पंखे से हमारी साउंड आने लगती है तो सुनने में बहुत ही ख़राब लगती है। ठीक है, तो दोस्तों ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन
वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।